ये थर्सडे को जो ये हवा का वो तूफान आया, इसमें यहाँ तकरीबन 2-4 मकानों का नुकसान हुआ है। लेकिन सबसे ज़्यादा नुकसान जो हुआ है ये इस बेचारे अब्दुल हमीद वगेह है। इसके पास कोई ज़मीन भी नहीं है, कुछ नहीं है और ये बहुत गरीब है और ये डिपेंडेंट है सिर्फ़ डे टू डे इस पे जो काम करने जाता है ये, उसी पर ये डिपेंडेंट है और इसने बहुत मुश्किल से ये एक मंजिला मकान बनाया था। और बदकिस्मती की बात है कि नागानी आफ़त की वजह से और इसका ये मकान तहस-नहस हो गया और इसका छत भी उड़ गया और ऊपर से ये जो मकान के ये दीवारें हैं, इनमें बहुत बड़ी दरारें पड़ी हैं और जो आपने खुद अपनी आँखों से देखा है। तो मैं आपकी वसातत से ये एडमिनिस्ट्रेशन तक ये बात पहुँचाना चाहता हूँ कि इसको भरपूर मुआवज़ा दिया जाए और माली माउनत इसको बेहद ज़रूरत है और हम भी अपनी लेवल पर यहाँ गाँव में इसकी मदद करेंगे। लेकिन गवर्नमेंट का जो एडमिनिस्ट्रेशन और ख़ासकर एलजी इंतज़ामिया से भी गुज़ारिश करता हूँ कि इसकी भरपूर मुआवनत होनी चाहिए ताकि ये फिर से खड़ा हो जाए। तो उन्होंने सरसरी तौर यहाँ आए वो उसने सरसरी तौर जायज़ा लिया, मगर बदकिस्मती की बात है कि उन्होंने सीरियसली उसको नहीं लिया। क्योंकि जल्दबाजी में वो भी पता नहीं उसको बहुत सारे गाँवों को जाना था, नज़र मारी, सरसरी नज़र मारी, लेकिन जाते-जाते उन्होंने बोला कि हम भी एडमिनिस्ट्रेशन तक ये बात पहुँचाएँगे। ऐसे लोगों को मदद करना और इस मौसम में क्योंकि इसके छोटे-छोटे बच्चे हैं, ये अभी आँगन में हैं और ये अंदर डरते हैं अंदर जाने से क्योंकि इसकी दीवारें तो अब मुझे लगता है कि ये रह जाएगा और डर जाएँगे और ये